बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर आपको मैदे में तेज़ाबियत की शिकायत है, आपको खट्टे डकार आते हैं या आपको पेट में गैस भरी रहती है, तो इसके लिए एक नहायत आज़मूदा नुस्खा आज आपसे हम शेयर करने जा रहे हैं। 1 कप धनिया, 1 कप पुदीना, 4-5 हरी मिर्च, थोड़ा सा अनारदाना, थोड़ा सा अदरक, 4-5 काशें लहसुन की। इन सब को धो के उसके बाद आपने इनको चॉप कर लेना है या हवन दस्ते में कूट लेना है। आपकी मज़ेदार चटनी तैयार है। इस चटनी को आप दही में डाल लें या वैसे ही रोटी के साथ आप खा सकते हैं। आपका गैस का, तेज़ाबियत का और खट्टे डकारों का मसला इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।